क्या आप भी बदलते मौसम में सर्दी, खांसी, जुकाम, गले की जकड़न, बहती नाक से परेशान है? तो आज लेकर आए हैं इसको सही करने का घरेलू देसी तरीका। इसके लिए लेना है आपको एक पपीते का पत्ता, थोड़े से लेना है तुलसी के पत्ते, अच्छे से धुल लेना है। इसको आपको बारीक बारीक कट कर लेना है। थोड़ा सा ले लेना है अदरक, उसे भी आपको बारीक बारीक काट ले। यहाँ पर लेना है 1 गिलास नॉर्मल पानी। इसको आपको अच्छे से गर्म कर लेना है और जो चीज़ हमने कट करके रखी है इसी में डाल देना है और इसको अच्छे से आपको पका लेना है। यहाँ पर आपको लेना है 4 काली मिर्च, इसे भी पीस के इसी में डाल देना। अच्छे से इसको पका के गैस को बंद कर देना है। इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। जैसे ही ठंडा हो जाए इसको आपको गिलास में निकाल लेना है। इसमें आपको मिक्स कर देना है 1 चम्मच शहद। शहद आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, जितना मीठा आपको पसंद हो। इसको आपको गुनगुना गुनगुना पीना है रात के टाइम पे। सुबह आप देखेंगे सर्दी, खांसी, जुकाम से आराम मिल जाएगा। अगर आपको टिप यूजफुल लगी हो एक लाइक कर देना।